असलकुम वेलकम टू माई चैनल शानदार जायका विद अलीशा आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही खस्ता मज़ेदार प्याज की कचौरी और अगर आप मेरी वीडियो पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा वीडियो को लाइक कर लीजिएगा ये देखें हमारी मज़ेदार किस्म की जो प्याज की कचौरी है खस्ता बहुत टेस्टी बनकर तैयार हुई थी इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं मैंने मैदा लिए इसको छान लिया था इसमें मैंने अजवाइन शामिल किया है और इसको हाथों की मदद से रगड़ लिया ताकि जो गरमाइश से इसका रोमा जो ताज़ा फ्रेश बहुत अच्छा आ जाएगा तो इसमें नमक शामिल कर दिया घी शामिल कर दिया अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ये जो है इसको बाइंड करेंगे जैसे तो समोसों का बनाते हैं ना डो बिल्कुल इस तरह लेकिन ये थोड़ी समोसों से सॉफ़्ट डो होगी कचौरी की समोसों की डो जो होती है वो हार्ड होती है लेकिन ये थोड़ी हम सॉफ़्ट रखेंगे इसको ये देखें हाथों की मदद से ऐसे हम जो है घी को और आटे को मिक्स कर लेंगे ये देखें ऐसे जब आप इसकी मुट्ठी बनाएं तो ये शेप में आनी चाहिए आटा जो है इसके बाद हम थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करके इसका एक सॉफ्ट सा जो है वो डो लगा लेंगे तो मैं इसको आटे को लगा रही हूँ तो प्याज की कचौड़ी बहुत फ़ायदेमंद है ये गर्मियों के लिए बहुत अच्छा होता है प्याज का इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए गर्मियों में ये देखें इस तरह सॉफ्ट जो ये जो है डो है ऐसे ही होनी चाहिए इसके ऊपर मैं घी लगा के इसको जो है पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ दूँगी जब तक हम इसका जो है मसाला तैयार कर लेंगे साथ साथ सफ़ाई करते जाएंगे आइए मसाले की तैयारी करते हैं इसके लिए मैंने सबसे पहले पैन लिया इसमें धनिया और खुश्क धनिया ज़ीरा सौंफ शामिल कर दिए और थोड़ी सी अजवाइन इनको मैं ड्राई रोस्ट कर लूँगी हल्का सा ज़्यादा जलाना नहीं है जब खुशबू आने लग जाए अच्छी सी तो हम मैं इसको निकाल लूँगी अलग से और फिर बाद में हम इसको दरदरा सा पीस लेंगे तो ये देखें ये ड्राई रोस्ट हो रो गया था मैंने इसको निकाल लिया अब बेसन लूँगी और इसको भी भून लूँगी ये हम बाइंडिंग के लिए इस्तेमाल करेंगे प्याज की कचौरी में वैसे तो आलू भी मैं शामिल कर रही हूँ लेकिन इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है ये बाइंडिंग अच्छी से हो जाती है तो इनको इसको भी मैं हल्की आंच पे करूँगी क्योंकि ये बहुत जल्दी जो जल जाएगा नीचे से और चम्मच चलाते रहेंगे ताकि ये इक्वली जो है वो भून जाए बेसन हमारा तो आप चने जो हैं होते हैं भुने हुए आप उनका पाउडर भी ले सकते हैं अगर नहीं है तो आप ऐसे इस तरह बेसन को पैन में भून लेना इसको भूनने के बाद मैं निकाल लूँगी ताकि ज़्यादा ना हो जाए तो इसको भी रख देंगे साइड में अब कुंडी लूँगी उसमें जो है जो मैंने मसाला ड्राई रोस्ट किया था आप इसको ज़्यादा क्वांटिटी में बना के रख सकते हैं जब भी चोरी वगैरह बनाए आलू की समोसों का भी मिक्सर बनाए तो आप इसको शामिल कर दीजिएगा ये जाता है ये बेसिक मसाला है तो इसको मैंने दरदरा सा कूटा इसके बाद कढ़ाई लिए इसमें दो चम्मच घी शामिल किया घी शामिल करने के बाद इसमें अदरक थोड़ा सा और जो है हरी मिर्च इसको शामिल कर दी है इसको कुछ देर में बुनाई करूँगी और फिर जो हमने मसाला बनाया था मैंने वो सारा शामिल कर दिया है इसमें और कुछ देर इसकी भी बुनाई क्योंकि वो बुनाई की हुई है बस हल्का सा इसको गर्म करेंगे रोस्ट करेंगे और जलाना नहीं है फिर इसमें प्याज शामिल कर देंगे प्याज आपने क्योंकि ये प्याज की कचोरी है तो मैंने इसको चार अदद जो है प्याज उनको ब्रिक ब्रिक चॉप कर लिया था वो शामिल कर दिए इनको सॉफ्ट होने तक मैंने इसकी कलर चेंज आने तक बुनाई की है इसमें नमक शामिल कर दिया है मैंने और लाल मिर्च और हसब ज़रूरत हल्दी लाल मिर्च कम इस्तेमाल क्योंकि हरी मिर्च मैंने ज़्यादा इस्तेमाल की हैं तो इसलिए तेज़ ना हो जाए आप अपने ध्यान से जायके के मुताबिक शामिल कीजिएगा इसको मैं मिक्स करती हूँ अच्छे से प्याज हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है अब इसमें मैं बेसन शामिल कर दूँगी जो मैंने भून के रखा था अब ये देखें ये इस पॉइंट पर नीचे लगेगा टेंशन नहीं लेनी है आमने अच्छे से मिक्स करते जाना वो जो नीचे लग रहा है उसका उसको भी आपने फेंकना नहीं कि जो जल गया वो जला नहीं है उसका जायका बहुत अच्छा आता है वही तो असली चीज़ है उसको हम ऐसे ही जो है खुरच के चम्मच की मदद से उतार लेंगे मेरे पास छोटे स्मॉल साइज़ के आलू थे मैंने दो आलू लिए आपके पास अगर हो तो एक ही इनफ है लार्ज साइज़ का या मीडियम साइज़ का बाइंडिंग के लिए शामिल किया है इसमें तो ये देखिए मैं नीचे से अच्छे से मसाला जो है उसको भी खुरच रही हूँ साथ तो इसमें मैंने आमचूर पाउडर भी शामिल किया था आज इसमें जाता जो है वो असल में ये राजस्थान से है कचौरी जो है ये मशहूर है राजस्थान की तो इसमें लीमू का सत शामिल होता है लेकिन मेरे पास नहीं था तो मैंने इसमें आमचूर पाउडर शामिल कर दिया तो घबराने वाली बात नहीं अगर आपके पास वो मौजूद हो तो वो शामिल कर हरा धनिया शामिल किया मैंने इसमें और ये मसाला तैयार करने के बाद मैंने उसको ठंडा करके उसको शेप में दे लिया था ताकि हम ईज़ीली जो है वो कचोरी बन जाए हमारी तो इसके बाद मैंने आप देख सकते किस तरह जो है वो पेड़े तैयार कर लिए जो हमने आटा गूंदा था और बीच में जो हमने उसके पेड़े बनाए थे मसाले के वो इसके अंदर शामिल कर देंगे और साथ में जो है वो, वो उसको जो मैदा था उसको बेलकर अपने हिसाब से हाथ किनारे उसके ब्रीक कर लेंगे हाथों की मदद से और उसके अंदर जो है ये मसाला स्टफ़ करके और उसको इस तरह फोल्ड कर देंगे और उसके बाद ऊपर से उसका जो है वो रिमूव कर लेंगे पार्ट और उसको साइड में रखते इसी तरह सारी जो कचोरियाँ उनको हम भर लेंगे फिलिंग कर लेंगे साइडें अच्छे से ब्रीक कर लेंगे ताकि ये जो है वो इक्वली फ्राई हो ज़्यादा मोटी ना हो जाए एक साइड से तो इसके ऊपर से ये सैस पार्ट उतार लेंगे जब घी गरम हो जाए ठंडा नहीं होना चाहिए ना ही बहुत ज़्यादा गरम हो इसको फिर हम ऐसे फ्लैट करके हाथों की मदद से शामिल कर देंगे ये देख सकते हैं आप इस तरह और इसको हल्की आंच पे आपने जो है वो फ्राई करना है तेज़ आंच नहीं करनी है ये कचौरी कच्ची रह जाएगी और अगर आप इसको तेज़ घी में भी फ्राई करेंगे उससे भी ये कच्ची रह जाएगी कचौरी और ऊपर से तो पक जाएगी लेकिन अंदर से कच्ची होगी तो वो खस्तापन नहीं आएगा और इसको बार बार अल्ट पल्ट भी नहीं करना है दस मिनट बाद इसकी साइड चेंज कर देनी है बस आपने अगर ज़्यादा अल्ट पल्ट करेंगे तो जो हमने इसको बंद किया था वो उधर से ये खुल जाएगी और घी सारा अंदर चला जाएगा ये देखिए किस तरह ये पैक है मसाला ज़रा भी बाहर नहीं आया तो आपने शुरू में ऐसे ही इसको कुक करना जब कलर आने लग जाए फिर इसको आप अल्ट पल्ट कर लीजिएगा लेकिन शुरू में इसको ज़्यादा पलटना नहीं है ये देखें कितना खूबसूरत सा गोल्डन सा कलर आ गया मैंने जो है वो कचौरी निकाल ली है अभी जो बाकी है उनको भी इसी तरह जो है वो मैं फ्राई करूँगी तकरीबन जो है बीस मिनट लगते हैं इनको फ्राई होने में बहुत टेस्टी बनकर तैयार होती हैं वैसे भी प्याज का इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए गर्मी बहुत शदीद पड़ रही है तो दोपहर में भी आप इस्तेमाल करें इसको इसको मैंने सॉस के साथ सर्व किए तो बहुत टेस्टी बहुत मज़ेदार खस्ता हमारी जो है कचौरी बनकर तैयार है आपको आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा अल्लाह हाफिज़